जब दोनों भाई बहन कॉलेज में सेलेक्ट हुए, माता पिता ने कहा कि वे सिर्फ एक को पढ़ा सकते हैं। उन्होंने ड्रॉ का नाटक किया कि कौन जाएगा। जैसे ही छोटा भाई पर्ची उठाने वाला था, माँ ने रोका और कहा कि बहन हमेशा पीछे हटी है, तो इस बार भी वही हटे। बहन ने चुपचाप पर्ची उठाई, जिस पर लिखा था कि स्कूल छोड़ दो। उसे लगा वह फिर हार गई, लेकिन जैसे ही वह गई, पिता ने बताया कि दोनों पर्चियों पर वही लिखा था, मतलब जो भी उठती बहन को ही हटना था। तभी उसे समझ आया कि यह पहले से लिखा गया खेल था। माँ ने तब भी फोटो के लिए बुलाया, पर भाई ने धक्का दिया और दोनों झील में गिर पड़े। माता पिता बेटे को बचाकर सीधे अस्पताल ले गए, जबकि बेटी पानी में छटपटाती रही। होश आने पर लड़की को पता चला कि एक अजनबी ने उसकी जान बचाई और माता पिता कभी नहीं आए। उसे समझ आया कि भाई के जन्म के साथ ही वह गैर जरूरी बन गई थी। उसकी फीस अजनबियों ने भरी। एक दंपति जो उसे गोद लेना चाहते थे, इस बार उसकी सहमति पा गए। वे नामी बिजनेसमैन थे और सब 3 दिन में करने का वादा किया। सामान समेटते वक्त माँ बाप और भाई लौटे, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। खाने की मेज पर 4 खाली प्लेटें थी। किसी ने नहीं पूछा कि उसने खाया या नहीं। उसे जल्दी खाना बनाने को कहा, क्योंकि भाई को खाना चाहिए था। उसका कॉलेज एडमिशन लेटर भी फाड़ दिया ताकि माता पिता दुखी न हो। खाने के दौरान भाई ने मिर्च की शिकायत की तो पिता ने कहा दोबारा बनाओ। माँ ने सहानुभूति जताई और कहा कि अगली बार ध्यान रखे। तब उसे समझ आया कि घर में कभी उसका स्थान था ही नहीं। भाई के जन्मदिन पर उसे होटल में मदद को बुलाया गया। भाई ने दोस्तों से कहा वह नौकरानी है। किसी का पर्स गायब हुआ तो भाई ने उसी पर आरोप लगाया। पिता ने बिना सुने डांट दिया। जब पर्स भाई की जेब में मिला, तब माँ ने बस ऐसे ही माफी मांगी और कहा जन्मदिन की भरपाई करेंगे। हर साल दोनों का जन्मदिन साथ मनता, पर केक पर नाम सिर्फ भाई का होता। इस बार माँ ने केक काटा और एक टुकड़ा उसकी ओर फेंका, देखे बिना कि वह पकड़ेगी भी या नहीं। केक जमीन पर गिरा और उसकी चुप्पी टूट गई। पिता ने डर के मारे बात बदली और कहा बड़ा जन्मदिन मनाएंगे। मॉल में गए तो पुरुष कपड़ों की दुकान में भाई के लिए कपड़े देखने लगे और बोले कि तू अपना खुद देख लेना। लड़की सब समझ गई और अकेले ही रजिस्ट्रेशन ऑफिस गई, जहाँ नाम पता बदलवा लिया और अब वह पहले वाली लड़की नहीं रही।